किसानों नूं बहुत सारा फायदा होने वाला क्योंकि कई किसान वीर जिहड़े उन्हां नूं पता नहीं हैगा कि असीं इन पराली दी सांभ संभाल किहड़े संदां नाल करनी आ क्योंकि इत्थे वख वख तरह के फार्मर जिहड़े जिन्हां दे अपने तजर्बे हैगे आ जां डाक्टर साहिबान आ उन्हां दस्सिया कि जिहड़े गठा नहीं बनाउणा चाहुंदे क्योंकि बेंदर अजकल गठा बनाउण वाले भी हैगे आ उह अपने गठा बना सकदे आ लेकिन जिन्होंने खेतों के ही बाहनी हैगी पराली और वर्सीबल पलाव चला के मल्च चला के ज होर भी संद है उन्होंने चला के पराली जो खेतों में ही वाह सकते हैं उस जो कणक झोने की खेती करने वाले आ कणक की खेती जिन्हें करनी उन्होंने वास्ते सुपर सीडर आ गया वा क्योंकि तो वो पराली कुछ भी करने की लड़ नहीं पैंती पराली के खड़ी में ही कणक की जी खेती बहुत वधिया हो जाती है। मैं ये तो बहुत वधिया क्वेश्चन किया क्योंकि जी भी मशीन आ रही है भावें कि सरकार उसे सबसिडी देंदियाँ लेकिन वो जो बाजार से ही सीधी आन जाते हैं वो सस्ती होंगी है लेकिन जो अं सबसिडी लैन जाते हैं वो महंगी होंगी है इस करके ज़्यादातर किसान जोड़े आ सीधी लैनी पसंद करते हैं क्योंकि मैं सरकार को यही बेनती करनी चाहना कि किसान खुली छुट्टी होनी चाहिए और मशीन जितों मर्जी लवे और खाते चुनी सबसिडी पा दी जाए वो तो कंडीशन ना हो कि तू फलानी कंपनी की या फलानी मशीन ही लैनी हैगी है सो इस करके किसानों को ही लाभ हो सकता वा मशीन क्यों मशीन महंगा होने करके आम किसान के बस की गल नहीं हैगी। दूसरी मेरी बेनती है कि किसान कल्ले किसान के बस की गल नहीं हैगी इनू घट्टो घट अपने पांच सत्त दस किसान ज ग्रुपों में आप किसान कट्ठे हो के मशीन जड़िया महंगा मशीन लै सकी लीए जिदा करके अपना ये पराली की सामभ संभाल हो सके क्योंकि पराली का एक अजिहा मुद्दा जो सा वातावरण भी खराब कर रहा कि सानू शरीरक तौर पर कई बीमारियां भी लग रही। सो मेरी यही बेनती आ कि ये जड़िया सरकार भी संजीदगी दिखा किसानों की मदद कर क्योंकि ये मुद्दा जोड़ा बहुत संजीदा है किसान जो उन्होंने धरती में दबा है उसका बहुत ज़्यादा डीजल खर्च हों जे किराए तो करवाए है किराया बहुत लगता है सो सरकार चाहिए कि किसानों कुछ ना कुछ रॉयल्टी जरूर दी जाए। ਕਪੂਰਥਲੇ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਮਿਲਿਆ ਵਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਸੁਝਾਅ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਸੁਝਾਅ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਮੁੱਦਾ ਹੈਗਾ ਪਰਾਲੀ ਦਾ ਮੇਨ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਇਹ ਕਰਨ ਵਾਲੀ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਸਨ 11 ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਪਰਾਲੀ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ 11 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੈਪੀ ਸੀਡ ਰਾਹੀਂ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ ਕਣਕ ਹਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਛੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮਿਲੇ ਆ ਇਹਦੇ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈਪੀ ਸੀਡਰ ਦੀ ਗੱਲ ਜੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਵੀ ਅੱਜ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਚੂਹਿਆਂ ਬਾਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਚੂਹਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਕਾਫੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੱਕ ਅਤੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਲਚ ਕਰਕੇ ਕਣਕ ਬੀਜਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਆ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੋਰੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਆਈ ਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਚੂਹੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਅਤੇ ਗੁਲਾਬੀ ਸੋਡੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਦੀ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੁਝਾਅ ਦੇਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਬਿਜਾਈ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਿਸ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਨਿੱਜੀ ਤਜਰਬਾ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਝੋਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਕੱਟਣੀ ਆ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੰਗਲ ਟਾਇਰਾਂ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਟਰਾਲੀ ਉਹ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਨਾ ਵੜੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਉਹ ਡਬਲ ਟਾਇਰਾਂ ਵਾਲੀ ਟਰਾਲੀ ਵੜੀ ਜਾਵੇ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਲੀਹ ਬੈਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ 2 ਇੰਚ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਰੀਲ ਨਿਕਲੇਗੀ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਮੱਸਿਆ ਆਉਂਦੀ ਆ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ 2 ਟਾਇਰਾਂ ਵਾਲੀ ਟਰਾਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਤੱਕਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸਿੰਗਲ ਟਾਇਰ ਹੈ ਵੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰੀ ਭਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਕੱਢੋ। ਚਲੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਕਈ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਵਾ ਵੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਭਰ ਕੇ ਨਾ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਭਰ ਕੇ। ਦੂਸਰੀ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਆ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਜੀ 60 ਕਿੱਲੇ ਦੀ ਖੇਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਆ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਝਾਅ ਦਊਂਗਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਪਾਣੀ ਆਪਾਂ ਲਾਉਣਾ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਜਿਹੜੀ ਖਾਦ ਯੂਰੀਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਾ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਕਿਸਾਨ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵਾ ਵੀ ਉਹ ਖਾਦ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣਗੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਦ ਪਾਉਣਗੇ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਥੱਲੇ ਜਾਣੂ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸੁਝਾਅ ਵਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਖਾਦ ਆ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਕੁਛ ਜਿਹੜੀ ਬੋਰਾ ਇੱਕ ਖਾਦ ਆਪਾਂ ਜਾਣੀ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ 45 ਕਿਲੋ ਖਾਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੌਕੇ ਦੇ ਹੀ ਪਾ ਦਿਆ ਕਰੋ ਜਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈਪੀ ਸੀਡਰ ਜਲਾਉਣਾ ਵਾ ਤੇ ਕੁਝ ਕਿਸਾਨਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਮੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਵਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਕਰਾਉਂ ਕਈਆਂ ਦੇ ਠੀਕ ਕਰਾਉਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਸਿਆੜ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਟਾਪ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਰੱਖਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਸਿਆੜ ਦਾ ਮੂੰਹ
खुले जाता तकरीबन 1 इंची के करीब जो ता 1 इंची का जरा खुले जाना वा उ कई बार उत्ते पराली आनी है तो जरा कणक का लाणा निकलता वह दब लें वो तुम कोशिश करो भी इन हैप्पी सीडर जो पिछले कोशिश कराया करो कि पिछले अद्धी इंच तो वह ना वह जरा जरा ना खुले छेक करके खास करके भी अपनी टाप लेंक जी मुताबिक फिट कर लो बस यही मैं किसान वीरां नूं सुझाव देना चाहुंदा। जिवें कि आपां जानदे हां जिहड़े कृषि विज्ञान केंद्र ने उह पंजाब खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी अते ICR इंडियन काउंसल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च दे अधीन काम करदे ने ते उसरे श्रृंखला दे विच 4 तरीक तो लैके ते 19 तरीक तक पूरे पंजाब दे विच लड़ीवार जिहड़े ने किसान मेले अते अवेयरनेस कैंप लगाए जा रहे हैं और उहदे विच ही जिहड़ी जिन्हों की पराली प्रबंधन यात्रा का नाम दिता गया है सो उस पराली प्रबंधन यात्रा के अज 5 तरीक नूं आपां कपूरथले जिले के जिहड़े भी किसान से उन्हां नूं असीं इत्थे बुला के ते पराली के प्रति भी पराली नूं साडे कोल सारियां टैक्नोलॉजीज हुण हैगियां ने उपलब्ध ने असीं उन्हां नूं वरत के ते पराली का साफ संभाल कर सकते हैं। एक नवेकला उपराला किया गया है असी अज जिहड़ा अपना चीफ गैसट है वह भी एक उगा किसान जिहड़ा इस एरिए दा हैगा सरदार सुलखन सिंह उन्हां नूं बनाया ते पराली दे विच जिहड़े असी हुण तक दे जिहड़े कृषि विज्ञान केंद्र ने तैयार किए किसान से जिन्हां ने वख-वख तकनीकां अपने खेतों से अपना के अडोप्ट करके दिखा दिता है भी पराली नूं सांभ सकदे आ ते पराली दे सांभ नाल साडीआं जिहड़ा उहदे नतीजे सानूं वधिया मिलदे ने उन्होंने अज इस प्रोग्राम के ज्यादा किसान ही बोलता पाया क्योंकि जोड़ा युग चलता पाया जिथे कि लगातार जड़िया खेती दरस्थितियां बदलदिया पे किसान के आर्थिक हालात बदल रहे हैं यहोजी परिस्थिति के माहरां नूं किसानां दे खेतां दे विच बह के गल करनी बड़ी जरूरी है सो उसरे श्रृंखला दे विच जिहड़ा हैगा कि किसानां तों किसानां तक दी जिहड़ी पसार दी विधि है वह बड़ी कारगर सिद्ध हो सकती है ते उसे नूं लैके असीं अज इत्थे प्रोग्राम जिहड़ा आ इहो जी नहीं गल है क्योंकि सरकार वल्लों जदों पहले अहमियत दी गई सी वह दी गई सी वी कस्टम हायरिंग सेंटरां नूं भी किसान समूह बना के अपनी मशीनी लै सकदे ने गल सिर्फ इनी है और जितों तक नहाड़ा ओह जी कोई गल नहीं हैगी लॉटरी सिस्टम हैगा। मैं एक बार खुद भी गया हुआ DC ऑफिस जिथे कि प्रॉपर जिहड़ा हैगा एक कंप्यूटराइज दे राही जिहड़े लॉटरी कढ़ी जांदी आ उहदे विच जिहदा भी निकलदा सिस्टम ते उहनूं ओह दित्ती जांदी आ मशीन दित्ती जांदी आ। मेरा कहना बड़ा जरूरी है भी जे आपां कपूरथले जिले की गल करिए ते साडी काफी जिहड़ी मशीनरी आ अंडर यूटिलाइज है जिहड़ी कि वरतों च नहीं आ रही है ते सानूं बड़ा जरूरी है उस तरीके दे नाल व्योतबंदी करनी और जिथों तक कृषि विज्ञान केंद्र का संबंध हैगा कृषि विज्ञान केंद्र ने भी असीं सहूलत किसानां नूं दित्ती हुई है साडे कोल भी कस्टम हायरिंग सेंटर हैगा जिहदे विच वख-वख मशीनां हैगियां तो उस तरीके नाल असीं जिहड़ा हैगा मशीनां दी जिहड़ी वरतों किसान करदा।